नमस्कार दोस्तों, इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा कनिष्ठ सहायक यानी जूनियर असिस्टेंट रिक्रूटमेंट 2019 का स्किल टेस्ट रिजल्ट जारी कर दिया गया है। दोस्तों, यह भर्ती 2019 में 1403 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई थी, जिसमें आपको 13,954 आपको कैंडिडेट आपको स्किल टेस्ट के लिए इसमें सफल घोषित किए गए थे, जिसका स्किल टेस्ट आपको 23 जून 2021 से 29 जुलाई 2021 के बीच हुआ था, जिसमें आपको 6,405 कैंडिडेट सफल हुए हैं। वही दोस्तों, इसमें आपको 3360 कैंडिडेट असफल हुए हैं और आपको 4188 कैंडिडेट इसमें अनुपस्थित थे, यानी उसमें एग्जाम देने यानी आपको टंकन जो परीक्षा हुआ था उसमें सम्मिलित नहीं हुए हैं। तो दोस्तों, अभी तक आप अपना रिजल्ट डाउनलोड करके नहीं चेक कर पाए हैं कि आपका स्किल टेस्ट में रिजल्ट आया है या नहीं आया है, तो मेरे वीडियो में आप बने रहे। मैं बताने वाला हूं कि आप घर बैठे अपने मोबाइल से बिना साइबर कैफे गए हुए चेक कर सकते हैं और जान सकते हैं कि आपका रिजल्ट आया है या नहीं आया है, प्रॉपर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पर जो भी जानकारी आपको दी जाती है सही और सटीक बहुत कम समय में। दोस्तों, आप अपना रिजल्ट डाउनलोड करने के लिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक है, लिंक पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा इस प्रकार से देखिए पीडीएफ आपको डाउनलोड होकर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको मेंशन भी किया गया है 6,405 कैंडिडेट इसमें सफल हुए हैं। नीचे में आइएगा दोस्तों, जैसे ही स्क्रॉल करके तो यहाँ पर आपको बहुत सारा रोल नंबर मिल जाएगा। आप अपना रोल नंबर से चेक कर सकते हैं और जान सकते हैं कि आपका रिजल्ट आया है या नहीं आया है, आप सफल घोषित हुए हैं या असफल। यहाँ पर सभी जानकारी आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको चेक करने में कोई भी दिक्कत या परेशानी आए या कोई भी आपका प्रश्न हो तो कमेंट करके आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसी प्रकार की वीडियो और जानकारी देखने के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहे। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।